दोस्तों इन बंदों की कलाकारी देखकर आप भी बोलेंगे क्या बात है सर। तो दोस्तों ये बंदे बहुत बड़े कलाकार होते हैं, बहुत अच्छी अच्छी चीजें बनाते रहते हैं। तो आज इनके दोस्त बोलते हैं कि तुम आज एक शेर की डिजाइन का कुर्सी बनाकर दिखाओ। फिर क्या दोस्तों ये बंदे शेर की डिजाइन का कुर्सी बनाने लगते हैं। दोस्तों ये बंदे बहुत मेहनत से अपना काम करते रहते हैं। तो फिर चलिए दोस्तों देखते हैं कि इन बंदों के शेर की डिजाइन वाली कुर्सी बनी कि नहीं। वह देखने से पहले दोस्तों इस दुनिया की सबसे बड़ी योद्धा माँ होती है, बस उस प्यारी माँ के लिए इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट में माँ जरूर लिखें। तो लास्ट में देखिए दोस्तों ये सब बंदे शेर की डिजाइन की कुर्सी कितनी सुंदर बना दी है और इनके दोस्त यह देख करके चौंक जाते हैं।